गायत्री दीदी। हाँ भैया। करण भैया। हाँ भैया आप कब आए? गायत्री दीदी कहाँ है? क्या बोल? मम्मा, मम्मा। लुका छुपी बहुत हुई। भैया आ जाइए नीचे, टीका नहीं बनाऊंगा। कहाँ कहाँ ढूंढा मम्मा। क्या हुआ? अरे 100 बार बोला, इतना तीखा मत डालो। इनके लिए अलग पानी बोला था ना, सुनते नहीं। 100 बार बोल चलो चलो जाओ यहाँ से। दिखा क्या हुआ? पानी मेरी आँख में चला गया, मैं आँख में लगा। अच्छा हाथ मत लगा, दिखा। ओ बीच में बैठा गया सारा सारा, मैं बोलता बीच में मत लगा। तूने तो दिखा ना। एक मेरी नजर आ जाना। मम्मा, क्या बताऊँ ना कहाँ हूँ मैं, यहाँ उड़ने को मेरे तो है कि नहीं, खुला आसमां है।